सो व्यूअर्स, इस वक्त हम बर्ड्स जोन में हैं। ये कराची की बहुत मशहूर और बड़ी दुकान है। यहाँ पे हम सलमान भाई से पूछते हैं कि यहाँ पे कौन कौन से बर्ड्स हैं और उनके प्राइसेस क्या हैं। अस्सलाम वालेकुम सलमान भाई। आपके पास कौन कौन से पैरट हैं और उनके प्राइस क्या हैं? हमारे पास तकरीबन सारे डिफरेंट पैरट्स मौजूद हैं इस वक्त। ऑस्ट्रेलियन पैरट से लेके मकाओ, काकाटू, ग्रे पैरट, ओवर हमारे सारी रेंज मौजूद है बर्ड्स की। मैं मकाओ के प्राइस क्या है? मकाओ के प्राइस 1,35,000 इनके प्राइस हैं। ये सब हैंड टेम होते हैं, टॉकिंग्स होते हैं, बच्चे होते हैं सब। ये उनको बोलना सिखाना, टेम दाने होते हैं, सारे हैंड टेम वैराइटीज होती हैं। अच्छा जी, और ये कौन से पैरट हैं? ये अमेज़न कहलाते हैं, इसकी प्राइस है 20,000 जी। और ये कौन से पैरट हैं? ये कहलाते हैं, इसका नाम मेरे जहन से मिस हो रहा है, सॉरी। ये कौन से हैं? रेड कैप पिनोर कहलाते हैं। और इनके प्राइस क्या है? प्राइस है 45,000। 5,000। और ये भी यही है? ये भी यही है, ओके। बस यही पैरट है। और ये कौन सा है? काकाटू। ये प्राइस क्या है? ये 1 लाख रुपीज़। काकाटू मालाकन कहलाता है ये। और ये रॉ पैरट्स कहलाते हैं, पहाड़ी तोते जो कहते हैं, यहाँ पाकिस्तान में होते हैं, पाकिस्तान की नस्ल होती है यहाँ से इनके ब्रीड वगैरह। इसका पेयर 40,000 का पेयर होता है, इसका 40,000 का पेयर होता है इनका। और ये कौन सा पैरट है? इसकी प्राइस क्या है? ये भी रॉ पैरट ही है, ये भी रॉ पैरट ही है। वो इनकी पेयर भी प्राइस 40,000 है। और वो जो है हमारे नॉर्मल ग्रीन पैरट कहलाते हैं, पाकिस्तानी जो कहते हैं, इनके प्राइस आजकल थोड़े हाई हो गए हैं। 8,000 10,000 के प्राइस इनके हो गए हैं। नॉर्मली ये 3,000 4,000 के होते थे पहले, लेकिन अब इनके प्राइस बहुत हाई हो गए हैं। जिस तरह से व्यूअर्स हमने इनके मकाऊ, काकाटू वगैरह के प्राइस मालूम किया, हम इनके छोटे बर्ड्स के प्राइस मालूम करते हैं कि इनके प्राइस क्या हैं। छोटे बर्ड्स में हमारे तकरीबन सारी रेंज है, बजरी से लेके कॉकटेल, ब्लू पसनाटा, ऑलिव मास्केट, लोटिनो, सब चीज़ें मौजूद हैं। मुख्तलिफ प्राइस के बर्ड्स मौजूद हैं। सब शॉप के ऊपर लोटिनो के पेयर्स भी हैं, फोगोरोमो, एग्जीबिशन बजरी, सब ओवर में सब रेंज मौजूद है इसको। चलें अब हम इनके प्राइस मालूम करते हैं कि इनके प्राइस क्या हैं। ये कौन सा है और इसके प्राइस क्या है? ये क्रीम कॉकटेल के पेयर कराते हैं। इनके प्राइस जो है 3500 का पेयर अभी आजकल मार्केट में इनके मौजूद हैं। और इसके अलावा ये ब्लू पसनाटा, इनके प्राइस थोड़े अभी कम हो गए हैं। वैसे नॉर्मली 5,000 का पेयर था, आजकल ये 3,000 2,500। इसके अलावा ये पाइनएप्पल किनोर कहलाते हैं। इनके पेयर प्राइस में 15,000 हैं, 15,000 रुपये का पेयर इसका भी है। इसके अलावा ये जावा हैं, जावा भी आजकल 1,000 रुपये का पेयर चल रहा है। इसका लेडी गोल्डन हैं, फिंचेस हैं, और फिंचेस नॉर्मली फिंचेस में हैं कलरफुल, जो आजकल ग्रेड तो बहुत पहले तो किसी ज़माने में तो फिंचेस का बहुत क्रेज़ था लोगों के अंदर, तो लेकिन अब तो बहुत कम हो गया इनका। मतलब एक्सपोर्ट होती है यहाँ से। इनके प्राइस नॉर्मल 600 का पेयर है अभी। ये एग्जीबिशन बजरीज, इसमें रेड आइज भी हैं और एग्जीबिशन बजरीज भी हैं। इसके प्राइस 6,000 से लेके 15,000 तक दे रहे हैं, 15,000। ये भी एग्जीबिशन बजरीज में हैं सब काइंड। इसके अलावा वो होगोरोमो बजरीज, इनके प्राइस 10,000 के पेयर चल रहे हैं आजकल, 10,000 पेयर होगोरोमो फ्लावर्स के। और नीनो कॉकटेल, ये भी इसका प्राइस भी 10,000 का पेयर है इसका भी, रेड आइज में। और ये लोटिनो के पेयर 2,500 के पेयर है इस वक्त मार्केट में यहाँ पे। और इसके अलावा लोटिनो के चिक्स वगैरह हैं, इनके प्राइस हैं 1,500 के पेयर हैं। इसमें लोटिनो हैं और ऑफलाइन के भी चिक्स वगैरह मौजूद हैं इसमें। इसके अलावा नीचे कॉकटेल रखे हुए हैं, वो ग्रे कॉकटेल, इनके पेयर 2,000 का प्राइस इनके अभी यहाँ पर। ये ऑलिव मास्केट के पे इनके प्राइस जो हैं 2,000 है इस वक्त मार्केट में, 2,000 के प्राइस चल रहे हैं। इसके अलावा फैलो बजरीज, फैलो के प्राइस 800 पेयर इस वक्त है मार्केट में। अब ये कॉकटेल में है, ये पाइट कॉकटेल, पर्ल कॉकटेल, इनके प्राइस मार्केट में 4,000 5,000 के एटलीस्ट चल रहे हैं। ये रेड आइस लोटिनो पसनाटा, इनके प्राइस मार्केट में 8,000 10,000 के करीब प्राइस रहते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा ब्लू पसनाटा हैं, ये फिशर, इसमें मिक्स है सारे। ब्लू पसनाटा हैं, फिशर हैं, ब्लैक मास्केट, ऑलिव मास्केट, ये तमाम अभी छोटे हैं, ये बच्चे हैं सारे। इनके प्राइस 1,500 पेयर है मार्केट में अभी तक। इसके सबसे ज़्यादा चलने वाले जो है हमारे कॉमन बजरीज होते हैं, इनके प्राइस मार्केट इनकी ही
प्राइस से पूरी मार्केट स्टैंड करती है। अगर इनके प्राइस कम होते हैं तो मार्केट भी स्लो होती है, इनके प्राइस अप होते हैं तो मार्केट में भी तेज़ी होती है। आज कल इनके प्राइस में 500 पेयर चल रहे हैं, इसके वजह मार्केट में थोड़ी अभी तेज़ी आई है। जिस तरह रमज़ान में मार्केट बहुत डाउन थी तो इनकी रेट भी बहुत डाउन हुए, 200, 250, 300 पेयर चल रहे थे इनके। अब इनके प्राइस अप हुए तो मार्केट में थोड़ी तेज़ी आई। आप लोग देख रहे हैं हम लोग इस वक्त बफर जोन मार्केट में हैं। ये बफर जोन मार्केट की सबसे बड़ी दुकान बर्ड जोन है। जैसे कि मेरे हाथ पे इस वक्त मकाऊ बैठा हुआ है, कितना औसम है, खूबसूरत है। इससे भी हम लोग बात करते हैं लेकिन ये अभी बात के मूड में नहीं है। तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें यहाँ पे मतलब वीडियो बनाने का मौका दिया, विज़िट करने का मौका दिया। अल्लाह हाफिज़। हम लोग यहाँ पे चलते हैं। अगर आपको हमारी कलरफुल बर्ड्स एंड एनिमल की वीडियो पसंद आई तो आप लाइक एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, ज़रूर कीजिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।